شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم ہے کہ رمضان کی اس خیر و برکت والی راتوں میں ہم جمع ہیں اللہ جس طرح ہم یہاں جمع ہیں جنت پہ ہم سب کو جمع فرما یا اللہ ہماری جو مشکلیں ہیں پریشانیاں ہیں اسے دور فرما میں آپ کو شاید ایک بات بتا رہا تھا کہ سلف میں امام احمد رحمہ اللہ نے اسے بیان کیا ہے کہ پہلے نیک لوگوں میں ایک صاحب تھے جب بھی گھر سے نکلتے کچھ نہ کچھ جیب میں لے کے نکلتے ہیں صدقہ کرنے کے لیے ایک دن گھر میں ڈھونڈا کچھ نہیں ملا تو کیا لیا انہوں نے گھر میں ڈھونڈا کیا بھی ملا نہیں پیاس کی ڈلی ملی پیاس کی ڈلی لے کے نکلے اب ہمارے سر کے لوگ دیکھے کیا حضرت تمہارا جیب میں بو آ جائیں گے نا پیاس کی یہ لے کو نکلے نا بولا کیا کروں میں نے گھر میں ڈھونڈا کچھ نہیں ملا اور اللہ کی نظر رحمت ہوتی ہے پتہ نہیں کب کس وقت ہو جائے یہی چیز مجھے ملی یہی چیز میں صدقہ کروں گا تو ہماری حالت یہ ہونی چاہیے کہ جو بھی ہمارے پاس ہے جو بھی جتنا بھی ہم دے سکتے ہیں روپیہ ایک روپیہ کا کوائن ہی صحیح آپ خیرات کریں پتہ نہیں اللہ کب آپ پر نظر کر دے نظر رحمت کر دے آپ کی وہ صدقہ خیرات قبول ہو جائے اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو توفیق دے لیکن ہونا یہ چاہیے کہ مستحق کو دیں جو آدمی حق رکھتا ہے اسے دیں آج کل ایسی حالت ہے فرق کرنا مشکل ہے کہ کون واقعی محتاج ہے کون ایکٹنگ کر رہا ہے ابھی ہمارے پاس ہمارے ایریا میں جیسے رمضان آتا وہ جھک کے چلنے والے آ جاتے آپ اسے ایسا کھڑے چل سکتے ہو لوگ لیکن وہ ایک فن وہ ایک بہانہ ہو جاتا بھیک مانگنے کا اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ جو بلا ضرورت ایسے بھیک مانگیں گے قیامت کے دن وہ ایسے آئیں گے کہ ان کے چہرے پر گوشت نہیں ہوگا صرف ہڈیاں باقی رہ جائیں گی صرف ہڈیاں باقی رہ جائیں گی ان کے چہرے کا پانی سوکھ جائے گا تو اللہ تعالی ہم سب کو دینے والا بنائے اللہ تعالی ہمیں محتاجی سے دور رکھے صرف اپنے دربار کا محتاج بنائے آمین ہمارے ساتھ یہ باتیں تھیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ کی غم کا سال کل کے درس میں ہم نے سنا کل کے درس میں بہت ساری باتیں ہمارے ساتھ تھیں کہ کیسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا ابو طالب اللہ کو پیارے ہو گئے بہت ساتھ دیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا لیکن اسلام پر نہیں مرے کلمے پر ان کی موت نہیں ہوئی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے چاہا اس سے بات معلوم ہوتی ہے کہ ہدایت کس کے ہاتھ میں ہے اللہ کے ہاتھ میں اللہ جسے چاہے ہدایت دیتا ہے ہم ہزار کوشش کر کے کسی کو ہدایت پہ لا نہیں سکتے اس کے بعد ہمارے ساتھ یہ دوسری چیز ہے ام المؤمنین خدیجہ رضی اللہ عنہا اللہ کی رحمت کے سائے میں یعنی جوار رحمت میں اللہ کو پیاری ہو جاتی ہیں انسان کے لیے بیوی سب سے بڑی ساتھی ہوتی ہے جسے ہم جیون ساتھی کہتے ہیں اگر نیک ہو شوہر کے دکھ درد کو سمجھتی ہو شوہر کے دکھ درد کو سمجھتی ہو اور یہ سمجھتی ہو کہ شوہر جو میرے لیے میں اس کے لیے ہوں تو اس کا دکھ درد میرے لیے ہے اگر یہ سمجھتی ہے لیکن کچھ بیویوں کو شوہر کے جانے کے بعد قدر سمجھ میں آتی کچھ شوہروں کو اپنی بیوی کے جانے کے بعد قدر سمجھ میں آتی اور اللہ تعالیٰ کا بھی یہ قانون ہے کہ دونوں صحیح ہیں تو جوڑا کچھ دیر چلے گا دونوں ایک دوسرے کو ستاتے رہیں گے تو بہت جلد کیا ہو جائے گا زیادہ دیر پر نہیں چلیں گے لیکن پھر بھی ایک دوسرے کے ساتھ برداشت کرنا یہ زندگی کا ایک اصول ہے کہ ایک دوسرے کو برداشت کرتے چلیں ایک دوسرے کے دکھ درد کو سہتے چلیں
यही जिंदगी की बात होती है। तो यहाँ अबू तालिब के वफात के 2 महीने के बाद या सिर्फ 3 दिन के बाद, 2 महीने के बाद या सिर्फ 3 दिन के बाद उम्मुल मोमिनीन खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा दुनिया से चलेगी। अल्लाह अकबर, दुनिया से चले गए। इधर हमारे जो बच्चे हैं उनसे मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि जरा सामने आ जाए बेटा, जरा ऐसा सोचो कोई क्रिकेट मैच चल रहा है तो आप लोग कहाँ बैठेंगे, फ्लोर में बैठेंगे या ऊपर वाले हो कहाँ बैठेंगे? तो आ जाओ, करीब आ जाओ। ऐसा जब क्रिकेट मैच के लिए या फुटबॉल मैच के लिए हम चाहते हैं कि एकदम प्लेयर्स के सामने रहें, जब भी कोई शॉट लगे हम उनका क्या लेने पहुंच जाएं, तो फिर ये अल्लाह की मजलिस है, सीरत की मजलिस है, जिनके हाथों हमें कौथर का पानी पीना है, जिनकी शफात हमें लेना है, तो अल्लाह के नबी की सीरत की कितना दिल से लगाव होना चाहिए, कितनी मोहब्बत और जस्तजू होनी चाहिए, अपने दिल में कितनी गहराई से नबी की मोहब्बत हमारे दिलों में पैवस्त होनी चाहिए। बहरकैफ, जज़ाकुमुल्लाह खैरा। तो उम्मुल मोमिनीन खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाहु ताला अन्हा जब दुनिया से रुखसत हो रही थी, 65 ईयर्स उनकी एज थी, 60 पर 5 साल उनकी उम्र थी, तो इस तरह से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र 50 साल थी। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस उम्र में शादी की थी उम्मुल मोमिनीन खदीजा से? 25 साल। तो इस तरह से 25 साल दोनों एक साथ रहे, बहुत बड़ी बुत, बहुत बड़ी जिंदगी। 25 साल में कितने दिन कितने रात होते हैं, कितने लगाव और कितनी यगानगत होगी, कितनी मोहब्बत होगी, 25 साल दोनों एक साथ रहे। और उम्मुल मोमिनीन खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा अल्लाह की बहुत बड़ी नियामत थी, और वैसे ही हर बीवी अपने शोहर के लिए एक बहुत बड़ी नियामत है, बहुत बड़ी नेमत है, अगर वाकई में शोहर समझे। अगर नहीं समझते हैं तो कोई बात नहीं, आप थोड़ी देर देख लें कि किसी दिन आपकी मोहतरमा की तबीयत खराब हो जाए तो आपके सारे हांडी बासन खाली रह जाएंगे। मैं उन लोगों की बात करता हूं जिनके घरों में नौकरानियां नहीं, हम लोग सब मिडिल क्लास पीपुल है, हम कुछ बड़े भी लोग में होंगे, लेकिन मिडिल क्लास जो लोग होते हैं उनके घरों में खुद उनकी बीवियां काम करती हैं। जिस दिन मोहतरमा की तबीयत जरा नासाज हुई, किचन खाली हो गया, तब याद आता आहा मोहतरमा की खिदमत हमें करनी चाहिए। कुछ काम आप भी कर सकते हैं, नबी घर में झाड़ू दे लेते थे, कपड़े सी लेते थे, बहुत सारे काम करते थे, कुछ काम आप भी किचन का कर ले सकते हैं, खासकर रमजान में कुछ काम आप भी साथ दे ले सकते हैं। तरकारी काटने में कोई हर्ज नहीं, अब यानी कि मर्द को आता औरत को नहीं आता, औरत को आता मर्द को नहीं आता, आप काट सकते हैं, तरकारी काट सकते हैं, कोई और भी काम कर सकते हैं। उम्मुल मोमिनीन खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, ये आपको जब भी तकलीफ होती आप वो तड़प उठती और संगीन तरीन हालात में आपको तसल्ली देती, तबलीग रिसालत में आपकी मदद करती और इन सख्तियों में आपकी शरीक रही और अपनी जान अपना माल अल्लाह के दीन के लिए कुर्बान कर दिया। अल्लाह अकबर, औरत की इससे बढ़कर कुर्बानी क्या है? शोहर दीन के नबी हैं, पैगंबर हैं, और दीन के लिए उम्मुल मोमिनीन खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने माल तक तज दिया, माल की कुर्बानी दे दी। इसीलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उम्मुल मोमिनीन खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के बारे में फरमाया, जिस वक्त लोगों ने मेरे साथ कुफ्र किया, खदीजा मुझ पर ईमान लाई, लोग नहीं मान रहे थे, खदीजा मुझ पर ईमान लाई, जिस वक्त लोगों ने मुझे झुठलाया उम्मुल मोमिनीन खदीजा ने मेरा साथ दिया, जिस वक्त लोगों ने मुझे महरूम किया मेरी बीवी ने मुझे माल आता किया। वो कौन थी? खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा। और अल्लाह के नबी ने यह भी कहा कि खदीजा से अल्लाह ने मुझे औलाद दी, किसी दूसरी बीवी से औलाद नहीं हुई, हुई तो जिंदा नहीं रही सिवाय उम्मुल मोमिनीन खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के। इसीलिए कहते हैं सही बुखारी में अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की हदीस है, जिब्रील नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास तशरीफ लाए, फरमाया अल्लाह के नबी ये खदीजा आ रही है,
ये खतीजा आ रही है, उनके पास एक बर्तन है जिसमें सालन या खाना या पीने की चीज है। जब वो आपके पास आ जाएं, तो आपने सुना कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब गारे हिरा में जाकर बैठते थे तो मुमिनीन खतीजा खाना बना के ले जाती थी, खाना बना के ले जाती थी, उनको खिलाती थी और वहीं करीब में होती थी। तो जिब्रील ने कहा कि जब वो आ जाएं तो आप उन्हीं अपने रब की तरफ से सलाम कहें, आपका रब उनको सलाम कहता है। औरत की हैसियत समझ में आए। अब हमारे आलिमों को हदीस सुना बोले तो पहले हदीस कौन सी सुनाते हैं? औरत आदि अखल वाली, सबसे ज्यादा औरतें जहन्नम में जाते, ऐसा बोले तो औरतों को सांगा नहीं आएगा। वो हदीसें भी सुनाओ, लेकिन साथ साथ क्या करो, ये हदीसें भी सुनाओ। ये पहली औरत है जिसके लिए कह रहे हैं कि इसे जन्नत का सलाम है। कुरान में एक औरत ऐसी भी है जिसने दुआ की, रब्बी बिनली इंदका बैतन फिल जन्ना। कुरान में एक औरत के नाम से अल्लाह ने सूरत का नाम रख दिया, कौन सा? सूरे मरियम। सूरे अबू बकर है, सूरे उमर है, लेकिन सूरे मरियम तो है। अच्छा, सूरतुर रिजाल ऐसा है, सूरतुन निसा तो है, वुमेन्स के नाम से एक सूरत, लेकिन सूरतुर रिजाल नहीं। अब औरत के लिए शक है, लेडीज इज फर्स्ट, हम उतना तो नहीं कहते हैं, इतना तो कि हमारे पास है अर-रिजाल कवामून अला निसा। इस्लाम में कहता है कि एक दुगाना मर्द को औरत पर क्या है, फौकियत है। बाज मामलात में फौकियत है, और ये उसको कहते हैं कवामियत। कवामियत का मतलब है कि औरत मर्द के कंट्रोल में रहे, और ये अल्लाह का कानून है। तो यहां कहते हैं कि अल्लाह ताला की तरफ से सलाम आ रहा है उम्मुल मुमिनीन खतीजा रजी अल्लाह ताला अन्हा के लिए। और इतना ही नहीं, सुनिए, जन्नत में मोती के एक महल की बशारत दें। एक मोती में महल तराशा गया है उम्मुल मुमिनीन खतीजा रजी अल्लाह ताला अन्हा के लिए, जिसमें न कोई शोर व शगब है, गड़बड़ है, न दरमानदगी है, न थकान है। ऐसा महल जन्नत में उनको दिया गया है। ये गम गुसार बीवी थी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। दोनों एक साथ दुनिया से चले गए, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हालत क्या होगी? घर में बच्चियां हैं, रुकैया, फातिमा, जैनब, उम्मे कुलतूम, छोटी बच्चियां। बच्चियों को कितना काम होता है, चोटी डालना रहता। बच्चियों की कुछ हालतें ऐसी होती बाप नहीं कर सकता, बाप नहीं कर सकता, बच्चियों को माँ ही कर सकती है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं, इस्लाम की तबलीग में बाहर निकल जाते हैं, घर पहुंचते हैं तो बच्चे भूखे हैं, उन बच्चियों की देखभाल करने वाला कोई नहीं है, कोई औरत नहीं है, जो थे वो दुनिया से चले गए। आप थोड़ा सोच के देखिए उस घर का क्या हाल होगा, जिस घर में छोटी छोटी बच्चियां हों, बाप माँ बाप भी बाहर हों और माँ की ममता से महरूम हो। ये दोनों हादिसों के चंद दिनों एक ही बात दिख रही, दोनों इंसिडेंट हो गए। अबू तालिब का इंतकाल हो गया, अबू खतीजा रजी अल्लाह ताला अन्हा उम्मुल मुमिनीन का इंतकाल हुआ, जिससे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल में गम आलम के एहसासात मौजन हो गए, बहुत ज्यादा गम अल्लाह के नबी के दिल में आ गया। दूसरी तरफ अबू तालिब के इंतकाल के बाद कौम का दबाव और प्रेशर भी बढ़ गया। अब कौम और सताने लगे, मुश्रिकीन काफिर और भी सताने लगे। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने थोड़ा अपना जहन बदलने के लिए कि चलो ये लोग मान नहीं रहे हैं, ताइफ वालों के पास जाते हैं, हो सकता है कि ताइफ वाले मान जाएं। ताइफ जैसे आज के ज़माने में आपके पास ऊटी है या दूसरे ऐसे हिल स्टेशंस हैं, वैसे वो ज़माने में ताइफ था। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एज कितना है? 50 साल। 50 साल की उम्र में कोई ट्रेन या बस तो नहीं थी हिल स्टेशन जाने की। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़ैद बिन हारिथा के साथ पहाड़ पर चढ़े हैं, बुलंदी पर चढ़े हैं कौम को समझाने के लिए, देखिए। लेकिन वहाँ के जो लोग थे वाकई ताइफ वाले थे, ये पहाड़ी लोग थे, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात नहीं मानी, उल्टा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पत्थर बरसाए। कैसे बरसाए? एक पत्थर, दो पत्थर नहीं, लाइन से खड़े दो तरफ,
पत्थर मारते जाते हैं, कितने पत्थर पड़े रहेंगे कंटिन्यूस, अगर दैन खड़कर लोग मारे कितने पत्थर आपके जिसमें अथर पर पड़े, कितना खून गया, और फिर 50 साल के अरसे में इतने मार खाने के बाद कितने दिन लगे होंगे वो जख्म सूखने में। एक जिस्म का जख्म है उल्टा, और दूसरा दिल का जख्म है कि वो लोग ईमान नहीं लाए, और दिल का जख्म जिस्म के जख्म से ज्यादा बड़ा है। ये दो तरह के जख्म लेकर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहां से वापस आए। ये ताइफ का सफर था, जब इसका ये आएगा तो इंशाल्लाह वहां आपको तफसील मालूम हो जाएगी। तो अब इस तरफ कौम के जो लोग थे, अब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही नहीं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा पर भी जोर व जुल्म बढ़ गया था। अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन मक्के में इतने मशहूर आदमी, वो इतने मशहूर हो गए कि मक्का छोड़कर वो भी हबशा चले जाएं। तो रास्ते में एक जगह जाते जाते वो पहुंचे बरके गमात। कहा कि उस जगह पर जब पहुंचे तो अपने एक पुराने साथी जो मुश्रिक थे इब्ने दुगन्ना, उनसे मुलाकात हुई। उनसे पूछा कि अबू बकर कहाँ जा रहे हो? बोला कि मक्के वाले सता रहे हैं, मैं सोच रहा हूं मैं हबशा चला जाऊं। तो बोला कि नहीं, आप जैसा आदमी मक्का छोड़कर नहीं जाएगा। वापस उसे मनवा कर क्या किया, फिर दोबारा मक्का बुला के लाया। तो इसीलिए कहते हैं अबू तालिब का जब इंतकाल हुआ, कुरैश ने सताना बढ़ा दिया, तो यहां तक ये चीजें बढ़ गई कि एक बेवकूफ ने आकर अल्लाह के नबी सल्लम के सर पर मट्टी डाल दिया। क्या डाला? सर पे मट्टी डाला, जैसे आजकल हम देख रहे हैं, कल की वीडियो आपने देखी होगी, बेचारा बाप है, बीच में बच्ची है, और उधर आखिर में उसकी माया बीवी है, ले जा रहा है उस फैमिली को ठहरा करके, मुंह पे जबरदस्ती काला ये लगाए हैं, पूरे जिस्म पे कलर डाले हैं, जिसके बकेट पानी लाके वो जो बीच में बच्ची बैठी उसके सर पे डाल रहे हैं। हाँ, ये सब हम लोग आंखों से देख रहे हैं। अल्लाह ताला से दुआ करें कि अल्लाह ताला उन तमाम मुसलमानों पर रहम करें जहां जहां काफिर इस किस्म का मुसलमानों के साथ सलूक कर रहे हैं। तो ऐसा ही सलूक मेरे नबी के साथ भी हुआ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। किसी ने सर पर मिट्टी डाल दी, उसी मिट्टी के साथ नबी अपने घर पर आए, आपके सर पर मिट्टी पड़ी हुई थी, आपकी साहिबजादी फातिमा जहरा रजी अल्लाह ताला अन्हा ने देखा रोते हुए, वो अल्लाह अपने बाप की मिट्टी को धो रही थी, बाप के सर पर जो मिट्टी पड़ी थी तो वो मिट्टी को धो रही थी, और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेटी को तसल्ली दे रहे थे, बेटी रो नहीं, हाँ अल्लाह तुम्हारे अब्बा की हिफाजत करेगा, अल्लाह तुम्हारे अब्बा की हिफाजत करेगा। और उन्होंने कहा कि जब तक अबू तालिब जिंदा थे कुरैश ने मेरे साथ ऐसा नहीं किया, लेकिन अबू तालिब के जाने के बाद उन्होंने ये काम किया। तो इस तरह पै दर पे मुसीबतों की वजह से उस साल का नाम क्या पड़ गया, गम का साल। आपने सुना ना गम का साल क्यों रखा गया? एक अबू तालिब के इंतकाल की वजह से, दूसरा उम्मुल मोमिनीन खतीजा रजी अल्लाह ताला अन्हा के इंतकाल की वजह से। इसके बाद एक और, आप इसको गौर से सुने, इसलिए कि सीरत एक ऐसा, सीरत के माने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी, सीरत उन नबी जिसे, ये ऐसा टॉपिक है, सारी चीजें इसमें है, तफसीर भी इसमें है और फिक्र भी इसमें है, और सारे अहकाम भी इसको समझ में आएंगे, सारे इस्लाम पर होने वाले एतराजात का जवाब भी आप इसको, आपको इसमें मिलेगा। कोई कह सकता है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इतनी सारी शादियां की, तो आपके समझ में आ गया कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 25 साल तक कोई शादी नहीं की, जब तक उम्मुल मोमिनीन खतीजा रजी अल्लाह ताला अन्हा जिंदा रही कोई शादी अल्लाह के नबी ने नहीं की। अब जब के कोई औरत घर में नहीं है, बच्चियां बिल्कुल सारी बच्चियां हैं, उनकी खबरगिरी करने वाला कोई नहीं है, तो किसी ने मशवरा दिया अल्लाह के नबी आप ऐसा करें कि सौदा बिनते जमा से शादी कर लें। सौदा बिनते जमा ये कोई कुंवारी औरत नहीं थी,
इनके पहले शौहर थे, ये दोनों हबशा हिजरत करने के लिए गए थे और वापसी में या वहीं उनके शौहर का इंतकाल हो गया था, ये बेवा थी। तो उम्मुल मोमिनीन देखिए कहते हैं कि खतीजा रजी अल्लाह ताला अन्हा ने जिस औरत के साथ शादी का पैगाम भेजा था उस औरत का नाम क्या था? खतीजा रजी अल्लाह ताला अन्हा ने एक औरत से कहा था कि मेरा पैगाम पहुंचा दें कि मैं अल्लाह के नबी से शादी करना चाहती हूं, तो उस औरत का नाम क्या था? हमारे पास है, हमने पढ़ा, नफीसा। क्या था नाम? नफीसा। वो औरत ने पैगाम लेकर गई थी तो हजरत सौदा रजी अल्लाह ताला अन्हा ये इब्तदाई दौर में मुसलमान हो गई थी। अब समझ में आया आपको दूसरी शादी अल्लाह के नबी ने क्यों की? हर शादी के पीछे एक रीजन है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे नहीं कर लिया, हर शादी के पीछे रीजन है। सौदा रजी अल्लाह ताला अन्हा के जो शोहर थे उनका नाम सकरान था, सकरान, सकरान बिन अम्र। वो बहुत पहले इस्लाम लाए थे लेकिन हबशा से जब वापस आए उनका इंतकाल हो गया था। जब सौदा की इद्दत खत्म हो गई तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको शादी का पैगाम दिया, फिर शादी हो गई। ये उम्मुल मोमिनीन खतीजा रजी अल्लाह ताला अन्हा की वफात के बाद पहली बीवी हैं जिनसे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शादी की। उसके बाद चूंकि उम्र बड़ी हो गई थी इनकी, तो बाद में उन्होंने अपनी जो बारी थी, टर्न था, उन्होंने दूसरी बीवी को दे दिया, आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा को दे दिया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बारी लगा दी थी, दो दिन इस बीवी के पास, दो दिन। तो उनको डर लगा कि ऐसा ना हो कि मैं आपकी ज़ौजियत से महरूम हो जाऊं, तो उन्होंने अपनी जो बारी थी वो भी उम्मुल मोमिनीन आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा को दे दिया। यहां एक बात इन्होंने कही, इंशाअल्लाह एक 10 मिनट के अंदर हम ये सुनेंगे कि ये जो आगे जो चैप्टर हमारे साथ है, अब तक जो बातें आपने सुनी तकरीबन हमने 169 पेजेस हमने पढ़े हैं, इसमें आपने सुना कि कैसे कैसे मुसलमानों ने जुल्म बर्दाश्त किए, कैसे कैसे उनको सजाएं दी गई, ये सारी बातें आपको समझ में आई। तो इन इस जुल्म और बर्बरियत को बर्दाश्त करने का जो उनके अंदर मादा था, जो कुव्वत थी, वो कैसे पैदा हो, ये बहुत जरूरी चीज है। पता नहीं आज हम लोग अच्छी हालत में हैं, आइंदा हालात कैसे आएंगे ये अल्लाह ताला बेहतर जानता है, लेकिन हमारे बच्चों को उसी नहज पर तरबियत देना जरूरी है कि ये हर जुल्म का जवाब दे सकें, बर्दाश्त कर सकें। हम लोग बड़े बड़े आइम्मा के बारे में पढ़ते हैं, इमाम अहमदुल हम्बल रहमहुल्लाह के बारे में पढ़ा, खल्क़े कुरान के मसले में, कुरान मखलूक है लोगों ने कहा, इन्होंने कहा कि नहीं, तो इतने कोड़े उनकी पीठ पर मारे गए कि अगर हाथी पर मारे जाते तो हाथी चीख उठता था। हमने इब्ने तैमिया के बारे में पढ़ा कि कलातल महबस यानी जेल, एक खला में एक जेल बनाया गया, वहां उनको रखा गया ठंड में। मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब रहमहुल्लाह को हमने सुना कि उनके बच्चों को तोप से बनकर उड़ा दिया गया, ऐसा भी हुआ। ये सारी बातें कि मुश्किलें जब जिंदगी में आती हैं तो मुश्किलें जिंदगी का एक हिस्सा है, ईमान और कुफ्र में काफिरों की तरफ से आजमाइश एक हिस्सा है, लेकिन उसे हम बर्दाश्त कैसे करें जब बर्दाश्त करने की ताकत आपके अंदर पैदा हो। चलिए वही बात को उन्होंने कहा कि एक अकलमंद आदमी हैरत ज़दा रह जाता है, बड़े बड़े अकलमंद लोग दम्बखुद रह जाते हैं, आखिर वो क्या रीजंस थे? सहाबा इकराम इतना सब्र करते थे और सहाबा इकराम इतने साबित कदम रहते थे और इतने जुल्म के बावजूद कि जिसको सुनकर रोंगटे खड़े हो जाते हैं, गरम रेत पर लिटा देना, लिटाकर गरम गरम पत्थर रख देना, हसीरों में बांध करके धुआं छोड़ना, मार मार के जिस्म लहूलहान कर देना, इसके बावजूद सहाबा इकराम एक ही बात बोलते थे, अल्लाह एक है, हम शिर्क नहीं कर सकते। तो इसके क्या असबाब थे? तो उन्होंने सबसे पहला सबब, फर्स्ट रीजन ये बताया कि सबसे पहला और अहम सबब यह था कि एक अल्लाह ज़ात वाहिद पर उनका ईमान था, वो तौहीद परस्त थे। समझ में आए आप?
अगर जब तक हम लोग तौहीद में पुख्ते नहीं हैं, मुश्किलों में बर्दाश्त हम नहीं कर सकते। हम लोग दुनिया में देखते हैं सूफिया भी हैं, खबर परस्त भी हैं, बरेलवी भी हैं, कादियानी भी हैं, इन लोगों के पास अपने अपने चीज़ें हैं, किसी के पास चिल्ला है, किसी के पास कुछ है, किसी के पास कैसी कैसी चीज़ें हैं। अगर ये अल्लाह ताला को उसकी ज़ात में, उसकी सिफात में, उसके अफ़ाल में, उसमें उसके अस्मा में एकता नहीं मानेंगे तो इनके लिए बड़ी मुश्किल है। तो तौहीद सबसे बड़ी चीज़ है जो आपको हर मुश्किल में साबित कदम रखती है। पहाड़ों से भी आप टकरा जाएंगे तो साबित कदम रहेंगे। इसीलिए तौहीद में मजबूत होना चाहिए। तौहीद में मजबूत होने का मतलब क्या है? आप ये कहें कि अल्लाह वही मेरा खालिक है, मालिक है, उसी के सामने मैं सजदा करता हूँ, उसी से मांगता हूँ, उसी के लिए मेरा नजर नियाज है, किसी से मैं कोई नहीं मांगता, मेरी झोली उसी से भरती है। सहा उल्लैल व नहार, रात दिन अल्लाह ताला खर्च करता है, किसी तावीज़ से, किसी डोरी से, किसी नींबू से मुझे खैर व बरकत मिलने वाली नहीं है, ना बलाएँ टलने वाली हैं, ना कोई नज़र से बचाती हैं, सिर्फ अल्लाह ही अल्लाह, हम अल्लाह ही अल्लाह कहते हैं। ये चीज साहब इकराम के अंदर थी। तो इसीलिए कहते हैं कि ये पहली चीज जो तौहीद की जो दौलत है, आदमी उसको अपने दिल में अपनाए, बच्चों को सिखाए, बच्चों को सिखाए हम अल्लाह ही से मांगते हैं। दूसरी चीज इसके बारे में इन्होंने कहा कि कोई नमूना होना चाहिए, कोई आइडियल होना चाहिए, बच्चों के लिए भी कोई आइडियल होना चाहिए। आज हमारे नौजवानों के लिए, बच्चों के लिए तरह तरह के आइडियल हैं। पता नहीं, मुझे बड़ा ताज्जुब हुआ कि मैच ग्राउंड में भी अब आपस में लड़ाइयाँ हो रही, ये टीम इसे चाहने वाले, उसे मार रहे, उसे चाहने, जमातों में, क्रिकेट मैच में हर जगह लड़ाइयाँ ही लड़ाइयाँ हैं। तो एक मुसलमान के लिए ये होता है कि वह अल्लाह के नबी को अपना नमूना बनाए। लकद कान लकुम फी रसूलिल्लाह उसवतुन हसना, अल्लाह के नबी आपके लिए बेहतरीन नमूना है। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा के लिए एक नमूना थे, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखते थे। आप जिस्मानी हैसियत से बहुत खूबसूरत थे, फिजिकल तौर पर अल्लाह के नबी बड़े खूबसूरत, नफसानी कमाल, करीमाना अखलाक आपके अंदर, ऐसे कैरेक्टर थे, ऐसे अखलाक थे, बाअज़मत किरदार, शरीफाना आदात और अतवार, आपकी आदतें भी अच्छी थी, गरीबों, बेवाओं, बेकसों के आप ख्याल लगते थे, जैसे उम्मुल मोमिनीन खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने कहा। और इसका फ़ायदा यह था कि लोग खुद ब खुद आपकी तरफ खींचे चले आते थे। अब मेरी तरफ, आपकी तरफ लोग आना बोले तो क्या करना, हमें क्या करना पड़ता? लोगों को अपना बनाना, वो तो क्या करना पड़ता? कुछ किसी को कुछ खिलाना पड़ता, किसी को कुछ, किसी की कुछ चमचागिरी करनी पड़ती, बड़ी मुश्किल से लोग आते भी हैं तो फिर भाग जाते हैं। तो लेकिन आप अगर अच्छे अखलाक वाले बन जाए, जैसे नबी ने बताया है, तो लोग खुद ब खुद आएंगे, किसी को मनवाने की जरूरत नहीं, लोग खुद ब खुद आएंगे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंदर ये चीज़ थी, लोग आप पर जाने निछावर करते थे, और इसलिए कि आपके अंदर वो कमालात थे, अल्लाह ताला ने आपके अंदर इफ़्फ़त, पाक दामनी, अमानतदारी, सच्चाई, सिद्क़ो सफ़ा, सारी चीज़ें अल्लाह ताला ने भर दी थी। जैसे कहते हैं कि एक बार कुरैश के लोग क्या करते थे, छुप छुप कर अल्लाह के नबी का कुरान सुनते थे, डायरेक्ट नहीं आते थे, छुप छुप कर सुनते थे। तो कहते हैं कि एक मर्तबा इस्लाम के तीन बड़े दुश्मन, उसमें अबू जहल भी था, छुप छुप कर कुरान सुन रहे थे, तीनों को मालूम नहीं, इन्हें सुनता है उसे मालूम नहीं, उन्हें सुनता है इसे मालूम नहीं। तो कहते हैं कि अबू जहल से दूसरे ने पूछा, क्या भाई तुम्हें भी कुरान सुनते हैं ना छुप छुप को? तो अबू जहल ने कहा, मैंने क्या सुना, मैंने कब सुना, ऐसे उसने कहा ना कि उसने सुना, कुरान सुना। उसके बाद उसने कहा कि देखो, हमारा मोहम्मद से क्या झगड़ा है मालूम, हमारा झगड़ा क्या है, हमने और बनु अब्द मुनाफ ने, अबू जहल का खानदान अलग, अब बनु अब्द मुनाफ का खानदान अलग, अब्द मुनाफ का खानदान, हमारे में उन लोगों में
रस्सा कशी हुई हमें पहले की तुम्हें पहले की, क्या क्या हुआ? उन्होंने गरीबों को खाना खिलाया तो हमने भी खिलाया, वो खानदान वाले गरीबों को खाना खिलाए हमें भी खिलाए, बराबर होगी कि ऐसा होता खानदानों में? हाँ, वो खिलाए बराबर हो गया। अच्छा, बाहर से आने वाले मुसाफिर किसी की सवारी गुम हो गई तो उन्होंने सवारियां दी तो हमने भी सवारियां दी, यह भी बात खत्म हो गई। लोगों को उन्होंने बहुत सारे आतियात दिए, चंदे दिए, हमने भी दिए, बात बराबर हो गई। और उसके बाद वो कहते हैं कि जब हम दोनों बराबर सराबर हो गए तो अब बनू अब्द मुनाफ का एक आदमी कहता है कि मैं अल्लाह का नबी हूं। अब हमारे खानदान में नबी हम कहां से लाएंगे, तो हम पीछे हो गए। तो इसीलिए हम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इनकार नहीं कर रहे हैं, मोहम्मद ने जो दीन लाया है उसका इनकार करते हैं। देखा, खानदानों में इसी होता है, एक दूसरे को पीछा करने के लिए उन्होंने हक का इनकार कर दिया। इसीलिए अल्लाह ताला ने कुरान में कहा फइन्नहुम ला युकज्जिबूनक वलाकिन्ना ज़ालिमीन बिआयातिल्लाहि यजहदून, ये लोग आपको झूठा नहीं कह रहे हैं बल्कि ये अल्लाह की आयतों को झूठला रहे हैं। तो हमने बहुत सारी बातें सुनी कि कैसे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तकलीफ दी गई, आपके सर पर ऊंट की ओझड़ी डाली गई, लेकिन काफिरों को भी यकीन था अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो कहते हैं वो सच हो जाएगा। तो इसके लिए आपके पास कोई इंसिडेंट, कोई वाकया है कि अल्लाह के नबी ने जो कहा वो सच हुआ? हमारे बच्चे, आपको कोई वाकया याद है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो कहा वो सच हुआ? वो बोल सकते हैं? हाँ, माशाल्लाह। एक बात इन्होंने किया कि सहीफा जो काबे में था दीमक खा लिया है, नबी को अल्लाह ने बताया तो वो सच कहा। और एक मतलब, और एक, अच्छा जीशान भाई आप बोलिए ना। हाँ, उतायबा, उतायबा अबू लहब के बेटे को बद्दुआ दिया अल्लाह के नबी ने तो शेर उसको खा लिया। अब काफिरों को यकीन हो गया कि नबी जो कहते हैं वो बिल्कुल सही होकर रहेगा। इससे भी बढ़कर एक बात थी कि उमैया बिन खल्फ जो इस्लाम का दुश्मन था उसके एक दोस्त थे हजरत साद इब्न मुआज रजी अल्लाह अन्हु, तो वो मदीने के थे। तो साद इब्न मुआज रजी अल्लाह तआला अन्हु ने उमैया बिन खल्फ से कहा कि मैंने सुना है कि अल्लाह मुसलमानों ने कहा कि सहाबा तुम्हें मार देंगे। उमैया बिन खल्फ जो मक्के का बड़ा काफिर सरदार था, वो हमेशा अल्लाह के नबी सल्लम को कत्ल की धमकियां दिया करता था, मैं आपको कत्ल कर दूंगा, आपकी जान लो लूंगा। अल्लाह के नबी सल्लम ने सुन सुन कर कहा कि तुम मुझे कत्ल नहीं करोगे, मैं तुमको कत्ल करूंगा। अल्लाह के नबी ने किसी को कत्ल नहीं किया, लेकिन बार बार उसने कहा उमैया बिन खल्फ ने, तो अल्लाह के नबी ने क्या कहा, तुम मुझे नहीं मैं तुम्हें कत्ल करूंगा, साथ साथ इंशा अल्लाह अल्लाह के नबी ने कह दिया। उसके बाद जंग उहद में, जंग उहद के रोज इसने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल करना चाहा, बार बार आगे बढ़ा, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने छोटा सा एक नेजा लिया उसकी तरफ फेंका तो वो पूरा ड्रेस पहना हुआ था लोहे का, या रत्ती खाली था, तो यहां सिर्फ क्या हुआ उसे, उस नेजे से खराश आई, खराश को क्या बोलेंगे, स्क्रैच आया। हाँ, अल्लाह के नबी ने कत्ल नहीं किया उसे, सिर्फ उस खराश को लेकर गधे की तरह चीखने लगा कि मोहम्मद ने मुझे कत्ल कर दिया। तो इसीलिए कहते हैं, तो और लोगों ने उसे बोला अरे कहां कत्ल हुआ भाई, तू कुछ नहीं हुआ तुझे, सिर्फ यहां खाली खराश आई। सो बोला कि अरे अगर अगर मोहम्मद मुझ पर थूक भी देते तो मैं मर जाता। और उसने कहा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह के नबी ने मुझे मक्के में कहा था कि मैं तुम्हें कत्ल कर दूंगा, इसलिए अगर वो मुझ पर थूक भी देता तो मेरी जान निकल जाती। इसकी तफसील आगे आएगी इंशाअल्लाह, आगे हम इसको कहेंगे। कि आज के इस दर्स में दो अवामिल, दो रीजन, दो असबाब हमने पढ़े हैं कि सहाबा इकराम जो इन मुसीबतों के खिलाफ सब्र के पहाड़ बने हुए थे, वो क्या चीज उनके अंदर थी जो हमारे अंदर पैदा होना है। तो दो चीजों में पहली चीज क्या थी, तौहीद, याद कर लेना इसको,
इसको याद कर लेना, अपनाने की कोशिश करना। दूसरी चीज रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नमूना बनाना। नमूना कब बनाएंगे? जब उनके बारे में जानेंगे, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में आप सीखेंगे, आप उनकी ज़िंदगी मालूम होगी, कैसे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शब और रोज़ थे, उसी जानने के लिए हम बैठे हैं। दो ही बातें हम मुकम्मल कर चुके हैं, इंशाअल्लाह कल कुछ और बातें हम मुकम्मल करेंगे। अल्लाह सुबहान व तआला मुझे और आपको अमल की तौफीक दे, आमीन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।